हाय गाइस, इसमें देखिए जब एक लड़का गाड़ी से जाता है पुलिया के ऊपर से तो इसमें कुछ आवाज़ देता है। आवाज़ देने के बाद क्या करता है वो, फिर गाड़ी से नीचे उतर के स्पाइडरमैन जैसा पुलिया के नीचे चले जाता है। तो देखो धीरे धीरे क्या करता है वो, पुलिया के नीचे जाने लगता है। पुलिया के नीचे जाता है तो क्या करता है, वहाँ से एक लड़का बाहर आता है। बाहर निकलने के बाद फिर वो क्या करता है, दोनों मिलके फिर देखते हैं कि अंदर किसका आवाज़ आ रहा है। फिर क्या करते हैं दोनों, फिर वो स्पाइडरमैन अपना जो साहस दिखा के फिर उसके अंदर चले जाता है। फिर ये उसको बुलाता है, फिर उसको खींचते हैं लेकिन वो बाहर नहीं आता है। फिर कुछ ही टाइम बाद फिर वो क्या करता है, डर के मारे बाहर आ जाता है। बाहर आने के बाद देखो कुछ बोरी में रखा होता है, वो बाहर आता है। बाहर आने के बाद उसमें कुछ हिल रहा है तो उसमें पकड़ते रहता है तो उसको बहुत ही झटका मारता है। तो लास्ट में देखते हैं हम लोग बोरी में क्या है। तो इन दोनों फिर क्या करते हैं, फिर चल उसके बाद और दोस्तों लाने के बाद फिर क्या करते हैं, उसको देखने के लिए आप लोग चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए तथा कमेंट में लिख दीजिए बोरी के अंदर क्या हो सकता है। उसके बाद तीनों दोस्त जब बोरी खींचते हैं तो क्या करते हैं, निकालते हैं, उसके अंदर ही अटके रहता है। फिर बाद में धीरे धीरे वहाँ से एक मगरमच्छ निकलता है जो क्रोकोडाइल है।